बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब तो बेखिरियास होंगे। दोस्तों मैं खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये आज आपको स्पेशल चीज़ें दिखा रहा हूँ। राजनपुरी गुलाबी पट्टें दिखा रहा हूँ। सब की सब माशाल्लाह से दो दांत हैं और मज़े की बात है, सब की सब क्रॉस हो गई है और ये बेहतरीन किस्म का सेट है। तो बाकी जो भी पहले रब्ता करेगी इंशाल्लाह कार्गो भी करवाएंगे। अगर आपको हमारे फार्म के ऊपर विज़िट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। बाकी ये माल नहीं, माल तो इधर हमारे पास काफ़ी तादाद में और भी खड़ा हुआ है। ये लाट मैंने आज आप दोस्तों के लिए स्पेशली निकाली हुई है। ये तकरीबन 100 पार्ट में से ये स्पेशली निकाली हुई है, जो मतलब कन्फर्म मुझे लग रही थी क्रॉस हुई है गब्बन माशाल्लाह से। बाकी इनकी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है। बाकी मैं आपको लाट बना के दिखा देता हूँ 40-50, लेकिन उसमें फ़ायदा नहीं है, सही माने में चीज़ समझ नहीं आती। ये मैंने आज आपके लिए 12 का सेट निकाला है और इनका जो अल्हम्दुलिल्लाह से प्रॉपर फ़ायदा वो भी आप दोस्तों से शेयर करेंगे और इनका कितना ख़र्चा है और गोट फार्मिंग करें, बरकत वाला काम भी चीज़ में। बाकी प्राइस भी और पूरी मालूमात आपको देंगे। मैं इनके आगे से फेस आपको दिखा देता हूँ और इनकी थैली वगैरह भी आपको सब दिखा देंगे, ठीक है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह जो हम आपको रेट देंगे ना, खाली का रेट देंगे, बिल्कुल खूबसूरत है, बड़े साइज़ में और दो दांत की। ये देखिए इनकी क्वालिटी है, इसमें एक सिंगू वाली है, बाकी 11 जो ना मोनी है, ये 12 का सेट है। ये देखिए तोता फेस की चीज़ें आज आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ, एक से बढ़कर एक। बाकी मज़ीद जो है ना मैं आप दोस्तों को एक एक करके दिखाऊँगा, आपको सही माने में चीज़ समझ जाएगी। लेकिन ये चीज़ें आपको आज ओरिजिनल दिखा रहा हूँ। तो बाकी रिक्वेस्ट है हमारी हौसला अफजाई करे, एक प्यारा सा लाइक भी कर देना है, कमेंट भी करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। और बाकी जो इनका माशाल्लाह से ज़िंदा वज़न है कम से कम 45 से 50 किलो ज़िंदा वज़न है। आप गोशर का भी हिसाब लगा के इस तरह की चीज़ें आप देखें, बिल्कुल खूबसूरत है और आउट क्लास की चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। स्पेशल वीडियो है। बाकी जो इनका रेट है ना वो भी आपको इंशाल्लाह मुनासिब देंगे। ये देखिए इनके तोते फेस वगैरह आपके सामने। बाकी आप दूसरों की वीडियो देखते होंगे, लेकिन ये चीज़ें आपके सामने। बाकी कार को करवाना चाहते हो तो नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, तो ये अगर आपको फार्म पे ऊपर विज़िट करना है। बाकी माल ये नहीं, माल तो आपको जितना चाहिए ना आपको खलील गोट फार्म मिलेगा। और अगर ब्रीडर भी आप लेना चाहते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सब की सब पट्ठें जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से क्रॉस हुई हुई हैं, ठीक है। बाकी इनका रेट भी आपको बता के ना फिर आपको जल्दी से एक एक करके दिखाऊँगा ताकि वीडियो ज़्यादा ना बन जाए। ये देखिए एक से बढ़कर एक है। ये देखिए ये देखिए बिल्कुल ओरिजिनल और आउट क्लास की चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन हम 14-15 हज़ार वाली लाट की भी वीडियो लगाते हैं। अगर आपको वो जानवर चाहिए ना वो भी मिल जाएंगे। लेकिन ये 14 माह के बड़ी दो दांत हैं, इनमें कुछ भी खर्चा नहीं है। 6 महीने के बाद आप ये बच्चों वाली और तैयार हो जाएंगी, आपकी इस चीज़ में फ़ायदा है। और बाकी जो इनका अल्हम्दुलिल्लाह से रेट है ना, अगर आप ये पूरी लाट खरीदने का, पूरी लाट आपको मिलेगी 3 लाख रुपए का पूरा सेट मिलेगा, आपको 25,000 रुपये की एक मिलेगी। और 6 महीने का अगर आपको गोट फार्मिंग करनी है ना तो ये 5 से 6 हज़ार रुपये खर्चा आएगा। ये आपको 30 में पड़ जाएगी। ये 50,000 60,000 रुपये की नॉर्मल रेट में अगर आप सेल करोगे तो एक पट में से आपको 6 माह में 30,000 रुपये प्रॉफिट आएगा। अगर आपने बच्चे निकलवाने ना तो वो भी आप गोट फार्मिंग कर देते हैं। जैसे ये 12 जानवर है ना, 6 महीने के बाद आपके 50 जानवर हो जाएंगे। ये अल्हम्दुलिल्लाह से 2-2 3-3 बच्चे देते हैं, ठीक है। तो बाकी वीडियो थोड़ी मुख्तसर बनाऊँ तो मैं आपको एक एक करके दिखा दूँ, ठीक है। और ये बाकी मैं आप दोस्तों को एक एक करके दिखा देता हूँ। ये नंबर 1 पे 18 माइलेज की लेंथ और क्वालिटी आप देखें, बड़े साइज़ में, कोई इसमें छोटी नहीं। बाकी इन्होंने थैली वगैरह बनानी शुरू कर दिया। बाकी जो चीज़ है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह से आपको क्लियर बताएंगे। बाकी और भी अगर आपको जितना माल चाहिए ना आपको खलील गोट फार्म में मिलेगा, ठीक है। तो ये नंबर 1 पे आ रही है, अब आपको 2 नंबर दिखाता हूँ, चेक में। बाकी चीज़ें ओरिजिनल आपके सामने बिल्कुल खूबसूरत है। और ये बाकी माशाल्लाह 2 नंबर पाता है, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी आप देखें, बड़े साइज़ में, कोई इसमें छोटी नहीं है। बाकी चीज़ें आपके सामने, ठीक है। ये देखिए ये इसकी क्वालिटी है और ये इसका नकोड़ा भी आप चेक कर लें, बिल्कुल आउट क्लास प्योर गुलाबी चीज़ है, ठीक है। ये 2 नंबर पे आ रही है, ठीक है। अब आपको मैं 3 नंबर दिखाता हूँ। और ये बाकी नंबर आ रही है माशाल्लाह 3 के ऊपर पार्ट। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है, एक से बढ़कर एक आपको चीज़ दिखा रहा हूँ। ये इनके नकोड़े आप देखें, तोता फेस है मतलब, और मज़े की बात सब के साथ 2 दांत है। और इनकी थैली वगैरह मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इन्होंने थैली बनानी शुरू कर दी। बाकी इसकी लेंथ और क्वालिटी आप चेक कर लें, ठीक है। ये नंबर आ रही है 3 के ऊपर, ठीक है। इसके बाद आपको 4 नंबर दिखाते हैं, ठीक है। ये इसकी झालर है और ये इसका फेस आप चेक कर लें, चेक। और ये बाकी माशाल्लाह नंबर आ रही है 4 के ऊपर पार्ट। इसकी भी लेंथ और क्वालिटी आप देखिए, खूबसूरती। बाकी ये लेकिन आपको सस्ते कम कीमत वाली मिल जाएगी, लेकिन इस तरह की क्वालिटी नहीं होगी। बाकी चीज़ आपको जो ना मोबाइल में देखने के ऊपर भी आपको चीज़ दिखाई दे रही है, लेकिन ये आज आपको जो चीज़ें दिखा रहे हैं ओरिजिनल माशाल्लाह से, ठीक है। ये नंबर आ रही है 4 के ऊपर, चेक लेना। और ये बाकी आप चेक करते हैं, ये एक एक करके दिखाऊंगा ना, फिर इनको अलग कर रहे हैं तो बाद में आपको 5 नंबर दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत है आपके सामने, बड़े साइज़ में। बाकी वीडियो के एंड में जो ना आपको एक साथ। और ये बाकी माशाल्लाह नंबर आ रही 5 के ऊपर पार्टी। इसकी भी लेंथ और क्वालिटी और खूबसूरती आपके सामने, बड़े साइज़ में, कोई इसमें छोटी नहीं है माशाल्लाह से। ये देखिए
एक से बढ़कर एक और 2 दांत है सब के सब, तोता फेस की है। बाकी दांत भी आपको दिखा रहा है। चेक मैम, ये 5 नंबर पे आ रही और ये माशाल्लाह नंबर आ रही 6 के ऊपर पर। ठीक है, इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है और तोता फेस की पहचान में आपको ये 2 तोता फेस है, ये लाल आँखें और तोता फेस में। ठीक है, ये नंबर आ रही है 6 के ऊपर। चेक मैम, डबल हड्डी के और बिल्कुल खूबसूरत है, कोई इसमें छोटी नहीं है। ये देखिए, और ये इसकी थैली वगैरह इन्होंने बनानी शुरू कर दी। चेक, और ये बाकी नंबर आ रही है 7 के ऊपर पट माइल। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है और एक से बढ़कर आपको एक चीज़ दिखा रहे हैं, ये इनके तोते फेस वगैरह आपके सामने है। और ब्रीडर जो अलहमद इनको दिया था ना, प्योर राजनपुरी और बड़े साइज़ में दिया। ठीक है, ये नंबर आ रही है 7 के ऊपर। चेक मैं और ये बाकी आप चेक कर सकते हैं, अलग से कर रहे हैं ताकि आपको सही माने में चीज़ समझ आ जाएगी। ठीक है, बस करिए। और ये बाकी नंबर आ रही है माशाल्लाह 8 के ऊपर पार्ट। इसकी भी क्वालिटी आप देखें बड़े साइज़ में, सब के सब 2 दांत है, कोई इसमें खीरी वगैरह नहीं है और सब के सब बड़े साइज़ में। ठीक है, ये इनकी क्वालिटी आप देखें प्योर वाइट गुलाबी नोज़ में, ये असल चीज़ की पहचान। ठीक है, ये 8 नंबर पे आ रही है। चेक मेमो, और ये माशाल्लाह नंबर आ रही है 9 के ऊपर पार्ट। ठीक है, इसकी भी क्वालिटी आप देखिए, नीचे घास पड़ा हुआ ना, नीचे चली जाते खाने के लिए। ठीक है, बाकी आपको एक साथ इनको चला के दिखाऊँगा ना, आपको मज़ीद सही समझ जाएगी। ठीक है, ये 9 नंबर पर। चेक मेमो, और ये बाकी नंबर आ रही है 11 के 10 नंबर पे माजला से आ रही है। ठीक है, बाकी 2 रह गए, वो दिखा के ना फिर आपको एक साथ दिखा दूंगा। ठीक है, ये 10 नंबर पे आ रही है। चेक मैमो, बिल्कुल खूबसूरत बड़े साइज़ में। और ये बाकी माशाल्लाह नंबर आ रही है 11 नंबर पे, राजनपुरी गुलाबी में और तोता फेस में। ये देखिए, ये असल गुलाबी चीज़ की पहचान है। अगर आप इसमें से 1-2 लेंगे ना, उनकी प्राइस अलग से होगी, लेकिन आज आपको ओरिजिनल पीस दिखा रहा हूँ। ठीक है, बाकी इसकी माइला से लेंथ और क्वालिटी और खूबसूरती आप देखें। ठीक है, ये 11 नंबर पे आ रही है। अब आपको मैं 12 नंबर दिखाता हूँ, ये देखिए। ठीक, और ये बाकी लास्ट नंबर 12 नंबर पे आ रही है माशाल्लाह से, ये तोता फेस की है, प्योर गुलाबी है, ये तोता फेस है माशाल्लाह से। इसे कहते हैं तोता फेस, कुंडे जैसा मुंह माशाल्लाह से। ये चीज़ें कभी कभी इस तरह की आती हैं। ठीक है, अब आपको मैं एक साथ दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखिए, और ये बाकी आप दोस्तों को सब मैं एक साथ चला के दिखा देता हूँ। ये खड़ी माला से 12 की 12, अगर आप पूरी लाट की लाट खरीदना, फाइनल प्राइस आपको 3 लाख का पूरा सेट मिलेगा। तो बाकी वीडियो के एंड में आप दोस्तों को एक रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आपने खलील गुल फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। तो बाकी वीडियो को ये ख़त्म करते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। लाइक शेयर ज़रूर करना दोस्तों। 12 की 12 आपको एक ही साथ मिल जाए।